यार ये कितना हैंडसम लड़का है, काश ये मेरा बॉयफ्रेंड होता। चलो कोशिश करती हूँ इससे बात करने। हेलो हैंडसम, ये लो आपका पेन। शायद ये मेरे पास रह गया था। अच्छा जी, थैंक यू। चलो यार, इससे बात तो कर ली है, काश अब ये मेरा बॉयफ्रेंड भी बन जाए। चलो इस मोटू से बोलती हूँ। हे मोटू, इधर हट जा यार, मुझे इसके पास बैठने दे। हैंडसम बॉय के यार इसके पास बैठ तो गई, इससे बात कैसे करूँ। हेलो हैंडसम, क्या आपको भूख लगी है? मैं आपके लिए चिप्स लेकर आई हूँ, अगर आप चाहे तो खा सकते हो। यार मोटू ये लो, वो तो मुझसे बात ही नहीं कर रहा। अरे नहीं, मैं तुझसे नहीं खाऊंगा। तुम उसके चक्कर में मुझे इग्नोर कर रही हो। तुम तो एक नंबर की चुड़ैल हो, अपने पुराने दोस्तों को भूल गई हो उस हैंडसम के चक्कर में।